एवरीवन, दिस इज आदित्य और मैं आज आपको बताने वाला हूँ इस एयरबड्स के खासियत के बारे में। ये अभी आया है ना नया बाज़ार में। इसकी चार्जिंग की बात करें तो एसी टाइप चार्जर बैठता है इसमें, और इसका मतलब ऊपर जैसे आप इसका ढक्कन ओपन करोगे तो इसका मतलब ये चार्ज होने लग गए, देख सकते हो। इसका मतलब इसमें जब ये लाइट चमकती है इसका मतलब ये चार्ज होने लग गए है। और ये मतलब चार्ज अभी देख सकते हैं आप, पीछे से ऐसा दिखता है। और इसको रात में देखेंगे तो और भी बढ़िया लगेगा। अगर और कुछ जानकारी जाननी है तो डिस्क्रिप्शन में लेंगे बड़ी वाली वीडियो की। तब तक के लिए बाय बाय, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय बाय, टेक केयर।